मॉर्निंग मैनेजमेंट एंड ट्रेनिंग। सबसे पहले मैं बता देता हूँ अपने बारे में। मेरा नाम मोहम्मद साबिर खान हुआ और मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग 2016 पास आउट हूँ। मेरे कॉलेज का नाम सुरभि ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन है और मैं MPPT की राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी का छात्र हूँ। मैं जो हूँ सबसे पहले तो मैं दिल्ली आया। दिल्ली आने के बाद मैं अपने दोस्त इंजीनियर नौशाद साहब से मिला और जब उन्होंने मेरे को प्रीफर किया कि आप जो है HVAC फील्ड से आप अगर इंटरेस्टेड हैं तो आप सबसे पहले जो आप जाएं धनुष इंजीनियरिंग सर्विस लिमिटेड। ये एक इंस्टीट्यूट है जहां आपको HVAC के बारे आपको नॉलेज होता है। जब मैं इस इंस्टीट्यूट में आया तो सबसे पहले मेरे को ऐसा लग रहा था कि क्या मैं सीखूंगा क्या नहीं सीखूंगा। जब मैं इस इंस्टीट्यूट में आया तो बहुत ज़्यादा हेल्प मिला मैनेजमेंट के थ्रू और फैकल्टी के थ्रू। देन मैं आज जो हूँ हीट वेंटिलेशन एयर कंडीशनिंग के बारे में बहुत कुछ जानता हूँ। पहले बस जो बेसिक नॉलेज थी वो हीट वेंटिलेशन और हीट वेंटिलेशन एयर कंडीशनिंग क्या होती है और टर्न ऑफ रेफ्रिजरेशन क्या होती है, ये 8वीं सेमेस्टर में था। बट आज यहाँ पे जब मैं आया तो हीट लोड कैलकुलेशन, E20 सीट, डिजाइन ड्राफ्टिंग, कैलकुलेशन, A to Z जो हीट वेंटिलेशन एयर कंडीशनिंग के थ्रू है जो उसमें होता है वो सब कुछ मैं जाना। और आई होप कि मैं उम्मीद करता हूँ कि जब इस इंस्टीट्यूट से मैं कोर्स को कंप्लीट करके अगर जाऊँ कहीं तो इंशाल्लाह रहमान मेरे को कहीं जॉब हायरिंग हो इंशाल्लाह। और बाकी यहाँ के फैकल्टी और मैनेजमेंट इज टू गुड। सब लोग बहुत अच्छे हैं और आपके साथ जो पढ़ाई का रिलेशन है वो जस्ट लाइक ए फ्रेंड। जब आपके फैकल्टी आपको जब पढ़ाते हैं तो ऐसा है कि आप समझो कि आप उनके फ्रेंड हो और पढ़ने में काफी मजा आता है और हर चीज को आसानी से समझना होता है। अगर आपको लगता है कि एक बार नहीं समझ पाए तो आप बार बार पूछ सकते हैं अपने फैकल्टी से और जानकारी ले सकते हैं और इस तरह से आप अपने रियल लाइफ में भी फायदा उठाएं और हर तरह की मतलब जो भी प्रॉब्लम सिचुएशन जो भी क्रिएट हो रही है वो आप अपने फैकल्टी से मिलकर के हैंडल करें। और ये इंस्टीट्यूट के लिए मेरे लिए तो 5 स्टार रहेगा क्योंकि बहुत ही अच्छी इंस्टीट्यूट है और मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह आज पहले के बनिस्बत बहुत सारे ऐसे ढेर सारे नॉलेज आए जो इन फ्यूचर मेरे बहुत काम भी आएंगे और होप सब कुछ अच्छा ही हो। और मैं उम्मीद करता हूँ इंस्टीट्यूट भी आगे और बढ़े और तमाम बच्चे जो ऐसे हैं जो आना चाहते हैं इस इंस्टीट्यूट में वो ज़रूर आए। उनके लिए तो मैं वेलकम कहूँगा, वो ज़रूर आए। थैंक यू। इससे आगे